ऊंचा पेड़, इसका नाम हाइपेरियन ट्री है। ये 115 मीटर मतलब 377 फीट ऊंचा है। मतलब हाइपेरियन ट्री स्टेचू ऑफ लिबर्टी से भी ज्यादा ऊंचा है। दोस्तों ये अमेरिका के एक स्टेट कैलिफोर्निया में है। इसको 2006 में डिस्कवर किया गया था। एक्सपर्ट्स का कहना है कि हाइपेरियन ट्री लगभग 700 से 800 साल पुराना है। नेक्स्ट ये है सेक्रेटरी बर्ड। इसको किलर क्वीन के नाम से भी जाना जाता है। क्वीन तो इसको इसलिए कहा जाता है क्योंकि इस हेयर स्टाइल, आईलैशेस और मेकअप के साथ ये पैदा होती है। पर किलर क्यों? क्योंकि जब एक खूबसूरत सुंदरिया चुड़ैल बन जाए और सांपों को मारने लगे, खाने लगे प्यार से, तो इसको तो किलर ही कहेंगे, क्योंकि ये सांपों को और सारे पॉइजनस रेप्टाइल को बहुत खुशी से मारता है और फिर उसको काटा भी है। नेक्स्ट, अगर स्नेल्स की आंख कट भी जाए तो ये दोबारा रीग्रो होती है। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।